योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए यूज़फुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश कोडची टेक्नीशियन योगेश टेक्निकल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हाई प्रेशर गैस गीजर के बारे में। दोस्तों, क्या आपका गैस गीजर भी बूम की आवाज़ करता है? क्या उसके अंदर भी एक विस्फोट होता है? अगर आपके हाई प्रेशर गीजर में ऐसा होता है तो आप सावधान हो जाइए, ये आपके लिए कभी ना कभी खतरनाक हो सकता है। दोस्तों, मैं अब बातें आपको गीजर के बारे में बताऊँगा। दोस्तों, हाई प्रेशर गैस गीज़र क्या होता है ये भी मैं आपको शॉर्टली बता देता हूँ। दोस्तों, हाई प्रेशर गैस गीज़र को ऑपरेट होने के लिए हाई प्रेशर लेवल का पानी चाहिए होता है। इसका जो पानी की टंकी है वो ऊंचाई पे रखी होनी चाहिए, तभी ये गैस गीज़र इस तरह से काम कर पाता है। वैसे मैंने पहले मेरी वीडियो में ऐसा बताया हुआ है गैस गीज़र कैसे काम करता है। आज हम करेंगे इसकी फॉल्ट फाइंडिंग। दोस्तों, अगर आपका गैस गीज़र भी बूम की आवाज़ करता है तो वो क्यों करता है, उसको करने का क्या कारण है, और उसको जल्दी से क्यों रिपेयर करवाना चाहिए, ये सभी बातें मैं आज आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों, ये आपके सामने जो नज़र आ रहा है ये हाई प्रेशर का गैस गीजर है। दोस्तों, इसके अंदर सेंसर नहीं लगा होता। इसका जो सिस्टम है वो मैकेनिज्म के आधार पर कार्य करता है। ये सारा कार्य प्रेशर पर आधारित है। पानी का प्रेशर ही इसको ऑपरेट होने में मदद करता है, और पानी के प्रेशर से ही इसकी गैस की सप्लाई भी आगे बर्नर की ओर जाती है। जो इसका सबसे अच्छा पॉइंट है वो ये पॉइंट यही है दोस्तों, कि जो इसकी गैस की सप्लाई है, जब तक आप पानी नहीं खोलेंगे तब तक वो बर्नर तक नहीं जाएगी। ये सबसे अच्छा पॉइंट इसका है। इससे हमारी दुर्घटनाएं होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों, जो सबसे मेन कारण है बूम की आवाज़ वाला, वो मैं आपको बताता हूँ वो क्यों होता है और उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों देखिए दोस्तों, ये स्विच है। जैसे लो प्रेशर गीजर में सेंसर होता है, उसी वो हमारे गैस गीजर को ऑपरेट करता है। इसके अंदर ये स्विच होता है जो हमारे गैस गीजर को ऑपरेट करता है। देखिए दोस्तों, ये एक लीवर से अटैच है। अगर हम लीवर को ऐसे कर देंगे तो ये हमारा गैस गीजर ऑन हो जाएगा। लेकिन ये लीवर हम नहीं करते, ये लीवर पानी के प्रेशर के द्वारा एक साफ्ट के द्वारा होता है। दोस्तों देखिए, वो साफ्ट ऐसी होती है, ये साफ्ट इस लीवर पे प्रेशर डालती है और ये लीवर पीछे की ओर जाता है, और ये हमारा स्विच यहाँ पर ऐसे फिट होता है। दोस्तों, स्क्रू की सहायता से ऐसे फिट होता है। दोस्तों ये देखिए, ये दो स्क्रू हैं यहाँ पे, ये ऐसे फिट हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों एक सुराख है। इसके अंदर दोस्तों ऐसा एक रबड़ का फूला हुआ गुब्बारा होता है, जिससे पानी का प्रेशर इस गुब्बारे में पड़ता है, और ये गुब्बारा फूल कर इस शाफ्ट को आगे की ओर धकेलता है, और तब जाके ये लीवर ऊपर की ओर उठ जाता है, और पानी प्रेशर बंद करते ही ये लीवर वापस अपने आप यहाँ आ जाता है। दोस्तों, ये इसका मैकेनिज्म है। दोस्तों देखिए, इसमें ये सुराख है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे सुराख है। यहाँ पे दोस्तों ये सुराख यहाँ पे नज़र आ रहा है। दोस्तों ये वाला, ये साफट इसके अंदर ऐसे पूरी की पूरी घूमी हुई है। दोस्तों, कई बार क्या होता है, जो ये साफट है हमारी काम करने के बाद ये घिस जाती है। दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ आपको, निशान देखिए दोस्तों, तो ये दो निशान हैं, एक ये और एक ये हमारी साफट घर्षण की वजह से, क्योंकि इसके अंदर सारे ब्रास के पार्ट्स हैं, ये घर्षण की वजह से कट जाती है, और इसके कटने के बाद यहाँ से पानी आना शुरू हो जाता है, और वो पानी हमारे स्विच के अंदर चला जाता है। उस स्विच में क्या होता है दोस्तों, पानी अंदर जाने के बाद जो हमारे कॉन्टेक्ट पॉइंट हैं उन पर कार्बन आ जाता है, और जैसे ही हम पानी खोलते हैं, हमारा ये स्विच लीवर ऊपर उठता है, हमारी गैस की सप्लाई यहाँ से बर्नर में चली जाती है। लेकिन हमारे लाइटर्स ऑन नहीं होने पाते, क्योंकि जो ये स्विच है इसके पॉइंटों पे कार्बन आ चुका है, तो हमारे लाइटर ऑन नहीं हो पाते, और हमारी गैस इस चैम्बर में इकट्ठा होती रहती है, जिसकी वजह से गैस की काफ़ी मात्रा इकट्ठी हो जाती है। और मान बाय द वे उसी टाइम हमारे लाइटर काम करने शुरू कर देते हैं, और एकदम से गैस की ज़्यादा मात्रा होने से बूम की आवाज़ आती है, जो बहुत ही भयानक होती है। आदमी एक बार तो इसको देखकर डर जाता है और गैस गीजर के पास जाने से डरता है। दोस्तों, हम सोचते हैं कि अचानक हो गया होगा, लेकिन नहीं दोस्तों, ये प्रॉब्लम जब ही आती है जब हमारे स्विच में यहाँ से पानी जाना शुरू हो जाएगा, और पानी जाने से हमारे कॉन्टैक्ट पॉइंट सही तरीके से काम नहीं कर पाते, और गैस की मात्रा ज़्यादा इकट्ठी होने से इसके अंदर से एकदम से ब्लास्ट होता है। ये कभी आपके लिए ख़तरनाक भी हो सकता है, क्योंकि जिस दिन काफ़ी देर तक
लाइटर ऑन ना हो पाए और गैस काफ़ी इकट्ठा हो जाए तो हमारे लिए ये खतरनाक हो सकता है। दोस्तों इसका सबसे अच्छा रीज़न क्या है, आप इसको रिपेयर नहीं कर सकते क्योंकि जो ये सॉकेट है ये आपको बाज़ार में उपलब्ध नहीं हो पाएगी। मैं आपको जो ये सॉकेट है दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ, आपको ध्यान से देखिए बारीकी से, ये आपको बाज़ार में उपलब्ध नहीं हो पाएगी और जिससे इस असेंबली को हमें रिपेयर करने में प्रॉब्लम आती है। इस असेंबली का सबसे मेन फॉल्ट यही है, लेकिन ये लॉन्ग लाइफ है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें गैस की सप्लाई पानी का प्रेशर जाने के बाद ही शुरू होती है। बेशक हमारे सोलेनोइड रिले ओपन हो जाए लेकिन सप्लाई जब ही आगे जाएगी जब हमारा लीवर उस स्प्रिंग को धकेलेगा, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों स्प्रिंग होते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके गीजर में ये फॉल्ट आ जाता है तो आपको क्या करना है। दोस्तों ये रिपेयरेबल नहीं होता असेंबली, तो इसका सबसे बड़ा आसान तरीका ये है दोस्तों, ये पूरे की पूरी असेंबली यहाँ से निकल जाती है और यहाँ पर इसकी जगह लो प्रेशर की असेंबली लग जाती है, जिसका खर्चा 450-500 रुपये तक आ जाता है और आपका गैस गीजर ख़राब होने से बच जाता है। तो सबसे बढ़िया आसान तरीका ये है कि आप हाई प्रेशर की असेंबली को निकाल दें और अपनी यहाँ लो प्रेशर की असेंबली को लगा लें। और अगर मान लो पानी आपका कहीं और सोर्स से आया है तो आप ये स्विच बदल सकते हैं। इस स्विच को बदलने से भी आपकी समस्या हल हो सकती है, लेकिन आपको ये देखना होगा कि अगर पानी यहाँ से आ रहा है तो स्विच बदलने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपको ये असेंबली ही बदलनी पड़ेगी। दोस्तों गैस गीजर के बारे में हम आगे और भी फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।